الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر وكل عبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إنه كان للإنسان عدوا مبينا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم سباب المسلم فسوق وقتاله كفر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم بزرگان دین اور معزز سامعین بہت ہی مختصر وقت میں عام فہم انداز میں چند باتیں عرض کرنے کی کوشش کروں گا دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ سب سے پہلے مجھے عمل کی توفیق عطا فرمائے اور تمام کو ان باتوں کو سن کر عمل کی توفیق عطا فرمائے قرآن مجید کی دو آیت شریفہ میں نے تلاوت کی ہے پہلی جو آیت ہے وہ سورہ رحمان کی آیت شریفہ ہے سورہ رحمان کی ابتدائی آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے چند نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے اور رحمان علم القرآن کہ ہم نے قرآن مجید سکھایا قرآن مجید ہم نے نازل کیا خلق الانسان انسان کو پیدا کیا اور علمہ البیان انسان کو ہم نے بولنا سکھایا تین نعمتوں کا تذکرہ کیا گیا ہے ایک ہے قرآن مجید کا نزول ایک ہے تخلیق انسان اور ایک ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں قوت گویائی بولنے کے لیے زبان دی زبان یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظیم دولت ہے چنانچہ آدمی اس کے دل کے اندر کیا بات ہے وہ سامنے والے کو سمجھا سکتا ہے وہ کیا چاہ رہا ہے وہ بھی سامنے والے کو وہ سمجھا سکتا ہے یہ زبان جو ہے دیگر مخلوقات کے پاس بھی ہے جانوروں کے پاس بھی زبان ہے لیکن وہ اپنی بات سامنے والے کو سمجھا نہیں سکتے ان کو بھوک لگی ہے تو اپنے مالک سے کھانا نہیں مانگ سکتے ان کو کوئی تکلیف ہو رہی ہے بدن میں کسی جگہ ان کو درد ہو رہا ہے تو وہ ڈاکٹر کو اپنی بیماری سمجھا نہیں سکتے یعنی کہ جانور کو کوئی بھی ضرورت اگر پیش آتی ہے تو زبان کے ذریعے وہ اپنی بات پیش نہیں کر سکتے یہ صرف انسان ہی کو اللہ تعالیٰ نے یہ دولت دی ہے کہ اس کو کوئی بھی ضرورت ہو چھوٹی ہو یا بڑی ہو وہ اپنی ضرورت کو زبان کے ذریعے دوسروں کے سامنے پیش کرے گا زبان کے ذریعے وہ ذکر کر سکتا ہے زبان کے ذریعے قرآن کی تلاوت کر سکتا ہے زبان کے ذریعے وہ استغفار کر سکتا ہے اپنی گناہوں کی معافی مانگ سکتا ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں درود و سلام پیش کر سکتا ہے تمام کے تمام عبادات جو ہوتی ہے اس میں زبان کا دخل ضرور ہوتا ہے معلوم یہ ہوا کہ زبان بڑی دولت ہے لیکن یہ دولت اور نعمت اسی وقت ہے جبکہ اس کو صحیح جگہ استعمال کیا جائے اگر اس زبان کو غلط جگہ استعمال کیا گیا تو یہ انسان کے لیے وبال جان بن جائے گی
इंसान के लिए महरूमी का सबब बनेगी। जुबान के बहुत सारे गुनाह हैं, लेकिन आज एक ख़ास चीज़ जो है वो अर्ज करने की कोशिश करता हूँ, जिसको हदीस पाक में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, सिबाबुल मुस्लिम फुसूक। किसी मुसलमान को गाली देना उसको फिस्क कहा गया है। सबसे ऊपर दर्जा कुफ्र का है, उसके नीचे फिस्क है और उसके नीचे मासी है। गाली देना हदीस पाक में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तसुबुद्दीक फइन्नहु युकिमुल सलात अव कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम, कि तुम मुर्गे को गाली मत दो, इसलिए कि मुर्गा तुमको फजर की नमाज के लिए उठाता है, मुर्गा तुमको अल्लाह ताला की इबादत के लिए बेदार करता है, तुम उसको गाली मत दो, इसलिए कि हो सकता है कि मुर्गे की आवाज़ की वजह से किसी आदमी की मीठी नींद के अंदर खलल पड़ जाए, उसकी आंखें खुल जाए और वो आंखें खुलने के बाद उस मुर्गे को गाली देना शुरू कर दे। हदीस पाक में उसकी मुमानात है, मना किया कि तुम मुर्गे को गाली मत दो, इसलिए कि वो तो तुम्हें इबादत के लिए उठा रहा है। बेजान मखलूक को गाली देने के लिए मना किया कि मुर्गे को तुम गाली मत दो, तो एक मुसलमान को, एक इंसान को और वो भी मुसलमान, उसको गाली देना तो बिल्कुल नाजायज और हराम होगा। यहां मुसलमान का तज़किरा इसलिए किया है, सिबाबुल मुस्लिम, इसलिए कि आम मतन मुसलमान का वास्ता मुसलमान से ज्यादा होता है। सुबह शाम एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के साथ मुलाकात करता है, मिलता है, मोहल्ले में मिलता है, बाजार में मिलता है, इसलिए मुसलमान का तज़किरा किया। वरना यहाँ तो ये कहना चाह रहे हैं कि एक इंसान किसी दूसरे इंसान को गाली न देवे। जानवर तक को हमें गाली देने की इजाज़त नहीं है, तो फिर इंसान को गाली देने की इजाज़त कैसे होगी? अगर कोई इंसान आपको गाली देता है तो आप उसके जवाब में उसको गाली दो, ये भी नाजायज है। मुशरिकीन मक्का कुफार जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां देते थे, सहाबा को बड़ी तकलीफ होती थी, नागवारी होती थी, गुस्सा आता था, सहाबा के दिल को, सहाबा का दिल टुकड़े टुकड़े हो जाता था। जैसा कि हदीस पाक में आपने वाकया सुना होगा कि दो अंसारी लड़के मुआज और मुआवज, उन्होंने ये बात सुनी कि एक काफिर ऐसा है जो अल्लाह के रसूल को गाली देता है, अबू जहल, तो उन्होंने कसम खा ली कि अगर हम उसको मारेंगे या खुद मरेंगे। ग़ज़वे बद्र में उसको इन दोनों भाइयों ने, छोटे, उसको जो है उसको कत्ल कर दिया। मालूम यह हुआ कि मुआज और मुआवज को ये तकलीफ हुई थी कि ये आदमी हमारे नबी को गाली देता है। सहाबा को भी गुस्सा आता था, उनका दिल भी टुकड़े टुकड़े हो जाता था, उनका दिल भी पारा पारा हो जाता था। बाद सहाबा ने अल्लाह के रसूल से इजाज़त चाही कि आप इजाज़त दीजिए कि कुफार और मुशरिकीन हमको इतनी सारी गालियां देते हैं, हम एक तो गाली तुमको देवे। कुरान मजीद की आयत नाजिल हुई, वकुल इबादी यकूल लती ही अहसन इन शैतान यंज़ु बैनहुम, के मोमिनीन को कह दीजिए कि वो अपनी जुबान से अच्छी बात बोले, इसलिए कि शैतान इंसानों में दुश्मनी पैदा करता है। आपका एक जुमला निकलेगा, आपकी एक गाली जो है वो निकलेगी, सामने वाला उसको सुनेगा तो वो भी जो है वो जोश गज़ब में और गुस्से के आलम में आपको गालियां देगा और मामला जो है वो आगे बढ़ जाएगा। तो इसलिए कुरान मजीद ने साफ कहा है कि मोमिन को चाहिए कि न तो गाली देने में इब्तिदा करे, और अगर कोई गाली देता है तो उसके जवाब में भी गाली नहीं देनी है, हमने उसको बहुत हल्का ले लिया है। हम दो
एतबार से गाली देते हैं, कभी जब हमको गुस्सा ज्यादा आ जाता है तो हम गाली देते हैं, गुस्से के आलम में गाली। और बाज़ लोग तो ऐसे हैं, और दूसरा तरीका गाली देने का यह है कि कोई गुस्सा नहीं है, उनकी बात ही गाली से शुरू होती है। गाली देना तकिया कलाम जो है वो हो गया है। बाइक पर वो जा रहा है, उसके दोस्त ने उसको कहा कैसा है, तो गाली से जवाब दे रहा है। अपनी तबीयत के अच्छे होने को वो बतलाता है, उसकी इब्तिदा भी गाली से। कहीं वो खाने गया हुआ था, वहां का खाना उसको अच्छा लगा, दोस्त ने पूछा कि भाई खाना कैसा था, जवाब दे रहा है वो गाली से। चाय के लारी पर हम चाय पीने जाते हैं, आपस में जब मिलते हैं तो गाली से बातचीत होती है। रिक्शे में जब हम चंद साथी बैठे हुए हैं तो उस वक्त भी मैं गाली देता हूं, हर बात में गाली। ये दो हालतें ऐसी हैं कि जब इंसान गाली देता है, या तो गुस्से में देता है, या ये कि ये उसका तकिया कलाम बन चुका है, उसकी बात ही गाली से शुरू होती है। दोनों नाजायज है, दोनों हराम है। यहां तक के गाली देने वाला ये जालिम है, उसको जालिम कहा गया है। अगर सामने वाला उससे ज्यादा गाली देता है तब तो ठीक है, वरना गाली में इब्तिदा करने वाला सबसे पहला जो आदमी गाली देगा वो जालिम है, किस पर जुल्म कर रहा है। सबसे बड़ा जुल्म तो अपनी माँ बहनों पर कर रहा है, इसलिए कि गाली में वो माँ और बहन ही को लाता है। हालांकि वो बिचारी अपने घरों के अंदर है, पर्दे में है, किसी ने आज तक उनको देखा नहीं है, और वो अपनी माँ बहनों को बाजार में उनकी गाली दे रहा है, उनका तो कोई जुर्म नहीं। उन्होंने तुम्हारा अपना कोई काम जो है वो बिगाड़ा नहीं, उन्होंने हमें गुस्सा नहीं दिलाया, गाली देने की आदत उन्होंने पैदा नहीं करवाई, लेकिन बात बात में जो है वो गाली दी जाती है, और माँ बहन की गाली दी जाती है। इतने सारे लोग बैठे हुए हैं, कोई भी इस बात का इनकार नहीं करेगा, जब किसान अपने खेत में होता है मजदूर को गाली देता है, जब चरवाहा अपने जानवरों को चराने के लिए जाता है और पीछे लकड़ी लेकर चलता है तो आगे जाने वाले जानवरों को गाली देता है, होटल में बर्तन धोने वाला जब बर्तन धोता है तो बर्तन को गाली देता है। ये बड़ी नाजेबा हरकत है, इसको गुनाह कबीरा कहा गया है, और इसको जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफिक की खसलत कहा है। अरबाउन मन कुन्नफी कान मुनाफिकन खालिसा, अल्लाह के रसूल ने फरमाया चार चीजें जिसके अंदर पाई जाएगी वो प्योर मुनाफिक है, ओरिजिनल मुनाफिक, और अगर उन चार में से अगर एक चीज पाई गई तो निफाक की एक खसलत उसके अंदर पाई जाएगी। उसमें एक चीज यही बयान की गई कि इदा खासम फजर, जब भी लड़ाई करता है तो गाली देता है। इदा खासम फजर, जब भी किसी के साथ तू तू मैं हो जाती है तो गाली देता है। मैं भी ऐसा करता हूं, और बहुत सारे अफराद ऐसा करते होंगे कि थोड़ा अगर किसी से काम बिगड़ा तो सीधा गाली, घर में अगर बीवी के साथ थोड़ा ऊंच नीच का मामला हो गया उसको गाली, औलाद अगर जो है वो थोड़ी जीत कर रही है तो उसको गाली, और गाड़ी में अगर पेट्रोल अगर खत्म हो गया तो गाड़ी को गाली दे देते हैं। ये आदत बनी हुई है। मैं अपने गिरेबान में झांक रहा हूं तो मैं अपने आप को इसी तरह पा रहा हूं कि हाँ मैं 24 घंटे में बहुत सारी गालियां बोलता हूं। तो न तो गुस्से के मुकाबले में गाली देना जायज है, और न तो मजाक के अंदर गाली देना जायज है, और न तो गाली को आदत बना लेना जिसको तकिया कलाम कहा जाता है वो भी ना जायज है। गाली बोलने वाले की अल्लाह ताला की निगाह में जर्रा बराबर भी उसकी इज्जत नहीं। हदीस पाक में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत के दिन वो आदमी जो दुनिया के अंदर गाली बोलता था अल्लाह ताला उसकी कोई बात सुनेंगे नहीं, एक बात उसकी जो है वो काबिले समाअत नहीं होगी। हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को
एक काफिर गाली दे रहा है और बहुत सारी गालियां उसने दी। हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उसको बर्दाश्त करते रहे, सब्र, अपने आप को थामते रहे, तहम्मुल करते रहे, लेकिन मामला जब हद से ज्यादा बढ़ गया और वो ज्यादा गाली देने लगा, यहां तक कि उसने अल्लाह ताला को भी गाली दे दी, तो उस वक्त हजरत सिद्दीक अकबर ने सिर्फ एक गाली दी थी, एक ही गाली, और ये उनके लिए जायज था। वो जज़ाउ सय्यतिन सय्यतुम मिस्लुहा, कि अगर कोई तुम्हारे साथ बुराई करे तो तुम उसके मिस्ल उसके साथ एक बुराई कर लो। वो इतने सारी गालियां हजरत सिद्दीक अकबर को दे रहा था, हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसके जवाब में एक गाली दी। वो सिद्दीक अकबर थे, मकाम सिद्दीकियत के ऊपर वो फाइज थे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद उम्मत में सबसे बड़ा दर्जा उनका है, इसलिए अल्लाह के रसूल ने उनको मायूब समझा। हालांकि उन्होंने काम दुरुस्त किया था, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुरा समझा, उसी वक्त उस मजलिस से उठकर चले गए और नाराज़गी का इजहार किया। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए सिद्दीक, जब तक तू खामोश था फरिश्ता तेरी तरफ से जवाब दे रहा था, लेकिन जैसे ही तू बोला तो फरिश्ता चला गया और शैतान तेरी जगह के ऊपर आ गया। गाली देना ये शैतान की हरकत है। मजीद दिलचस्प बात यह है कि अरब के अंदर गाली का तस्वूर ही नहीं था, इसीलिए अरबी में कोई गाली ही नहीं है। ज्यादा से ज्यादा अगर किसी आदमी को कुछ सख्त कलिमा कहना है तो उसको ये बोलते हैं कि अनफ कफी तुरा, कि तेरी नाक खाक आलूद हो, या तेरी माँ तुझे रोए तबकी आलई का उम्मुक। गाली के लिए वहां कोई लफ्ज ही नहीं है। उर्दू में भी अगर गाली बोलनी है तो इतना ही ज्यादा से ज्यादा आदमी इतनी ही गाली बोल सकता है कि तू नालायक है या तू पागल है। उससे जायद माँ बहन तक पहुंच जाना ये तो बिल्कुल नाजायज है और गुनाह कबीरा है। ऐसे समाज में और ऐसे मुआशरे में जबकि इबादत का पहलू बहुत कम है, नेकियों का शौक जो है वो कम रह गया है, हम ऐसे अवकात में एक एक जुमले के ऊपर अगर हम गुनाह करते जाए और गाली बोलते जाए तो जाहिर है कि हमारे नामे आमाल में तो गालियों का इजाफा होगा, बुराइयों का और गुनाहों का इजाफा होगा। मुझसे इबादत होती नहीं है, मैं फर्ज नमाज के अलावा मैं ज्यादा नवाफिल नहीं पढ़ सकता, मैं अल्लाह ताला का जिक्र नहीं कर सकता, मैं कुरान मजीद की तिलावत नहीं कर सकता, मैं जो है वो अल्लाह ताला के रास्ते में नहीं जा सकता, मैं अपनी इस्लाह नहीं करा सकता, मैं जो है वो दुरूद पाक नहीं पढ़ सकता, और गाली जो है वो 24 घंटे में कई हजार दे देता हूँ। नेकी बिल्कुल कम है और गुनाह जो है वो उसका ढेर लगा हुआ है। तो इसलिए ये गाली देना बहुत बुरा है। हदीस पाक में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमान की ये शान ही नहीं है कि वो ये चीज़ ये चार काम करें। नंबर एक, ताना देना, लानत भेजना, बेहयाई की बातें करना और गाली देना। गाली का जवाब अगर आप हुस्ने अखलाक के साथ देंगे, अच्छे अंदाज में देंगे, सुनकर आगे निकल जाएंगे, ये मोमिन की सिफत है। कुरान मजीद ने फरमाया वइदा समीउ लघव अरजु अनहु, कि जब भी वो बेहुदा बात सुनते हैं तो आगे निकल जाते हैं, सर झुकाकर आगे निकल जाते हैं, उसका जवाब नहीं देते। ये मोमिन की सिफत है, लेकिन मुआशरा जो है उसमें गाली बिल्कुल सिरायत की हुई है, उसकी इस्लाह की बहुत ज़रूरत है, अपने आप को थामने की ज़रूरत है। आदमी अल्लाह ताला का इस्तेहज़ार पैदा करे, अल्लाह ताला का खौफ पैदा करे, इसलिए कि हम तो गुनाह करते हैं, ख़ास तौर पर मैं तो गुनाह करता हूँ और मुझे अल्लाह ताला का और कब्र के अज़ाब का डर नहीं है। अल्लाह के रसूल कब्र के अज़ाब से
और कब्र के फितने से पनाह मांगते थे। اللهم اني اعوذ بك من فتنه القبر اللهم اني اعوذ بك من عذاب القبر قبر کے اندر کیا عذاب ہوگا احادیث پاک کو آپ سنیے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں حدیث پاک میں آتا ہے مشکاۃ شریف کی روایت ہے کہ جب بندہ قبر میں جائے گا تو اس کی روح جو نکلی تھی اس کو واپس لوٹا دیا جائے گا منکر نکیر آئیں گے ان کی صورت جو بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ ان کا رنگ بالکل کالا ہوگا منکر نکیر گورے کلر کے نہیں ہوں گے ان کی چمڑی جو ہے وہ کالی ہوگی اور ان کی آنکھیں جو ہے وہ بڑی بڑی ہوگی اور نیلے رنگ کی ہوگی ہم ابھی تصور کریں کہ ایک آدمی کالا ہے اور اس کی آنکھیں جو ہے وہ نیلے کلر کی ہے ہرے کلر کی ہے کتنا بھیانک لگتا ہے تو یہی منکر نکیر فرشتے جب وہاں پر آئیں گے اور اس وقت ہمیں جو ہے وہ سوالات کریں گے اور گناہوں کا دامن ہمارا گناہوں کی جھولی جو ہے وہ اگر بھری ہوئی ہوں گی تو ہم کیا جواب دے پائیں گے حدیث پاک میں آتا ہے کوئی بھی بندہ ہو یہاں تک کہ وقت کا نبی ہو وقت کا ابدال ہو وقت کا قطب ہو جب بھی اس کو قبر کے اندر ڈالا جاتا ہے تو زمین قبر کی زمین اس کو دبوتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ انہا کو اللہ کے رسول نے اپنے ہاتھ سے قبر کے اندر اتارا اور پھر آپ رونے لگے صحابہ نے پوچھا کہ رونے کی وجہ کیا ہے تو کہا کہ میں نے اپنی بیٹی کو قبر میں رکھا تو قبر میری بیٹی کے جسم کو دبانے لگی اس لیے میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ میری یہ بیٹی اس نے اسلام کے لیے میرے دین کے لیے کتنی قربانیاں دی ہیں حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے باپ کے ساتھ ہجرت کر کے مدینہ نہیں آئی تھی مکہ میں ان کو قید کر لیا گیا تھا سسرال والوں کی طرف سے ان کو قید کر لیا گیا تھا وہ کسی طرح بھاگنے کے اندر جو ہے وہ کامیاب ہو گئی وہاں سے نکلی تو ان کا پیچھا کیا گیا ان کو زخمی کیا گیا بدن میں جو زخم لگے تھے اس سے خون بہ رہا تھا سسرال والوں نے اور دشمنوں نے کہا کہ اب اس کو جانے دو اس لیے کہ اگر اس کا راستے میں انتقال ہو گیا تو ہمیں دیت دینی پڑے گی یعنی کہ پیسہ دینا پڑے گا تو اسی حالت میں زخمی حالت میں مکہ سے مدینہ گئی ہے اس کا انتقال ہو گیا بدن کے اوپر کوئی گوشت نہیں تھا ہڈی ہی ہڈی تھی لیکن اور اللہ کے رسول کے جگر کا ٹکڑا ہے قبر نے ان کو چھوڑا نہیں ہے تو میرا کیا عالم ہوگا کہ جس کی عبادت بھی کم ہے جس کی نیکیاں بھی کم ہیں اور جس کے گناہ جو ہے وہ زیادہ ہے تو اس لیے میں سب سے پہلے اپنے آپ کو مخاطب کرتا ہوں کہ اگر میں زیادہ گالی بولتا ہوں بات بات میں اگر کسی کو گالی دیتا ہوں اور عجیب حالت ہے یعنی گالی دیتے ہیں تو اشارے سے گالی دیتے ہیں زبان کے ذریعے بھی گالی ہاتھ کا استعمال کیا جا رہا ہے وہ بھی گناہ کے اندر اور عجیب و غریب ماحول ہے آدمی کو اس کا احساس تک نہیں ہے کہ میں گالی دے رہا ہوں اور کتنا بڑا گناہ کر رہا ہوں اس لیے ہمیں عہد کرنا چاہیے آج تک اگر گالی دی ہے تو اس پر توبہ کر لیں توبہ کہا جاتا ہے کہ پہلے جو گناہ ہو گیا اس پر ندامت ہو دل کے اندر شرمندگی ہو آئندہ نہ کرنے کا پختہ عزم ہو کہ اب آئندہ میں یہ کام نہیں کروں گا یہ توبہ ہے اسی کو توبۃ النصوح بھی کہا جاتا ہے تو ہم سچی پکی جو ہے وہ گالی سے توبہ کر لیوے اور آئندہ نہ کرنے کا عزم مسمم کر لیوے اس لیے کہ اس سے ماحول اور بگڑتا ہے گالی ایسا گناہ ہے کہ جو متعدی ہے آگے بڑھتا ہے آج آپ گالی دے رہے ہیں کل آپ کا بیٹا گالی دے گا پھر اس کی اولاد گالی دے گی نسل در نسل جو ہے یہ سلسلہ چلتا ہی رہے گا تو اس لیے یہ کبیرہ گناہ ہے اور اس سے اپنے آپ کو بچانے کی بہت ضرورت ہے اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین